जी अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब दोस्त। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे जी। एक नई वीडियो के साथ, एक नए कंटेंट के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। फीड लाइनें चल रही हैं और जैसा कि आप लोगों को बताया था कि 2 शेड हैं, तो 2 शेडों में हमने चूज़ा इस दफ़ा ज़्यादा डलवाया है। तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह मुर्गी जो है मेरी हो गई है अल्हम्दुलिल्लाह, आज 25वां दिन है। तो 25वें दिन पे देखिए जी माशाल्लाह शेड हमारे जो है वो तकरीबन ऑलमोस्ट भर चुके हैं। वेट गेन अल्हम्दुलिल्लाह बहुत आउटस्टैंडिंग वेट गेन जा रहा है और बेहतरीन बॉडी वेट गेन है, बेहतरीन फीड इनटेक है बर्ड का, आप लोगों के सामने है। और आप लोग मुझे बताइए कि कमेंट करके कि मुझे किस एज के ऊपर जो है सेल करना चाहिए। अभी जो एवरेज वेट गेन लग रहा है तकरीबन आज का 25वें दिन पे अल्हम्दुलिल्लाह ये 1500 ग्राम है। तो शेड के अंदर जो है वो जगह भी कम पड़ेगी और मुझे जो है ये जल्द से जल्द जो है ये सेल करना पड़ेगा। अभी फीड लेने चल रही हैं, आप देख रहे हैं। नीचे वाला शेड भी अल्हम्दुलिल्लाह वो भर चुका है। और आप लोग बताइए क्या मैंने गलती की थी ज़्यादा चूज़ा डाल के, क्योंकि इस शेड की कैपेसिटी जो है वो 9000 बर्ड की है। तो मैंने जो है एक तो ब्रूडिंग जो है इसी शेड के अंदर 20000 बर्ड की थी, क्योंकि लकड़ी का ख़र्चा भी बचाना था और हमारे से जो है ब्रूडर की वजह से टेम्परेचर भी जो है वो शेड का पूरा नहीं हो रहा था, इन्वायरमेंट पूरा नहीं कर रहा था हमारा ब्रूडर। तो इसी वजह से जो है मिस कैलकुलेशन ये भी हुई है मेरे से कि जो नीचे वाला शेड है उसके अंदर बर्ड जो है वो ज़्यादा रह गया है, कम चला गया है, और ऊपर वाले शेड के अंदर जो है वो ज़्यादा बर्ड है। तो अभी मुझे जो है मजबूरन मार्केट को देखते हुए, मार्केट तो नहीं है पाकिस्तान में अभी, रेट इतना ज़्यादा अच्छे नहीं है, फार्मर्स को जो है वो मुसलसल लॉस हो रहे हैं। तो लेकिन हम भी जो है अच्छी FCR के साथ जो है इंशाल्लाह प्रॉफिट में ही जाएंगे इंशाल्लाह ताला। लेकिन मार्केट जो है अभी, क्योंकि चूज़ा अभी हमारा छोटा भी है, क्योंकि मार्केट में जो है जो चूज़ा आ रहा है अभी आजकल वो 3 किलो 3.5 किलो का है। आज का जो एवरेज वेट मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किया है तो वो तकरीबन है हमारा एवरेज वेट गेन, ऐसे समझ लें कि वो 1500 ग्राम है। तो 28वें दिन पे देखते हैं वज़न हमारे बर्ड का कितना आता है। उम्मीद है कि इंशाल्लाह 1800 ग्राम आएगा हमारा वज़न। तो 5वें हफ्ते से पहले जो है हमें कुछ ना कुछ छांटी करानी पड़ेगी। जो बड़ा बर्ड है या तो उसे नीचे शिफ्ट कराना पड़ेगा या फिर जो है सेल की तरफ जाना पड़ेगा, क्योंकि बर्ड जो है वो काफ़ी ज़्यादा क्लोज़ हो गया है। अब आप खुद देख रहे हैं कि जो छोटा चूज़ा है जो इसके ऊपर मेहनत बहुत ज़्यादा लगती है, क्योंकि जो छोटा चूज़ा है उसने बैठे रहना है, उसने फ़ीड इंटेक भी नहीं करनी। जो बड़ा चूज़ा है वो उसने जल्दी जल्दी से फ़ीड इंटेक कर लेनी है, और जो छोटा चूज़ा है जो पीछे रह जाएगा उसमें जो है बर्ड डिस्टर्ब होगा और मोर्टेलिटी ज़्यादा होगी। तो ये चीज़ें हैं चंद एक, अगर मिस मैनेज कभी कभार हो जाते हैं तो उसको जो है हमने किस तरीके से सेट करना है। अभी हम नीचे भी शिफ्ट नहीं करा सकते, वजह ये है नीचे शिफ्ट कराने की, क्योंकि नीचे का जो चूज़ा है वो भी ऑलमोस्ट अल्हम्दुलिल्लाह शेड जो है वो कंप्लीट हो चुका है, भर गया है। तो अभी जो है नीचे इसलिए शिफ्ट भी नहीं करा सकते क्योंकि जब चूज़ा बड़ा होता है तो इसमें जो है फिर जब लड़के जो है टांगों से पकड़कर इसको नीचे लेकर जाएंगे या शिफ्ट करेंगे तो बर्ड जो है वो फिर डिस्टर्ब होगा। बर्ड की जो है लेमनेस के मसले मसाइल आएंगे, टांगें टूट जाएंगी, पर जो है वो टूट सकते हैं। तो ये देखिए, ये जो मैं अभी डिस्कस कर रहा था, छोटे बर्ड की जो है वो मोर्टेलिटी हो जाएगी। अब ये देखिए एवरेज वेट गेन जो है वो हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह इस टाइम 1500 ग्राम चल रहा है, लेकिन ये जो मोर्टेलिटी है ये छोटी सी मोर्टेलिटी है। जो छोटा चूज़ा है वो फीड तक पहुंचना ही नहीं देता, वो फिर ऑफ फीड होके चूज़ा जो है वो फिर उसकी मोर्टेलिटी हो जाती है। तो इसमें आप लोगों ने इसको किस तरीके से मैनेज करना है, या मैं इसको किस तरीके से मैनेज करूँगा। मैं इसको इस तरीके से मैनेज करूँगा कि ये जो हमारा बर्ड है जो इस वक्त इस शेड के अंदर मौजूद है, तो चक्कर ज़्यादा लगवाऊँगा लड़कों के, और ताकि जो छोटा चूज़ा है वो भी फीड खा सके, जो बड़ा चूज़ा है वो भी फीड खा सके। तो ये देखिए जी अल्हम्दुलिल्लाह जब लाइन चल रही है फीड की, बोरियां पीछे से चल रही हैं,
तो बर्ड जो है फीड के ऊपर ऐसे पड़ रहा है जैसे इसने कभी फीड देखी ना हो। अभी जो है 15 से 20 बर्तन जो है अभी रहते हैं फीड चलने में से। तो जैसे जैसे फीड चलेगी तो ये देखते जाते हैं कि कितनी टाइम में जो है ये फीड पूरी करता है हमारा जो शेड है। तो बर्ड की कंडीशन भी हम लोगों ने देखनी है। तो अभी यही कोशिश करेंगे कि हम इस पोजीशन से निकलने की, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह हेल्थ वाइज हमारा बर्ड बिल्कुल स्ट्रॉन्ग है, बिल्कुल अच्छा है। तो इसको हम ये करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा चक्कर लगाएंगे ताकि छोटा सा चूज़ा जो है ना, वो छोटा चूज़ा हमारा जो है या बड़ा चूज़ा जो है वो फीड इंटेक प्रॉपर करता रहे। जब फीड इंटेक प्रॉपर करता रहेगा तो मोर्टलिटी नहीं होगी और इसी के साथ जो है हमारा चूज़ा इंशाल्लाह अच्छा पल जाएगा। तो आप लोग भी हमारे लिए दुआ करिए। ये देखिए, ये जो लेमनेस वाले इस तरीके के छोटे बहुत बर्ड हैं, इनको आप लोगों ने क्या है कैरी आउट करना है बाहर की तरफ। और जो हमारा कर्ल्ड पेन होता है या जिसको हम सीपी बोलते हैं, तो इसको हम लोग जो है सीपी के अंदर डाल सकते हैं ताकि वहाँ पे जो है खुली फीड होती है, खुला छोटा बर्ड होता है, तो वहाँ पे ये जो है ये इजीली फीड खा सकेगा और वेट गेन अच्छा करेगा। तो ये छोटी छोटी प्रैक्टिसेस आप लोगों ने करानी है अपने शेड के ऊपर जब आप लोग इस तरीके से फंस जाएँ। तो उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आएगी और मज़ीद वीडियो देखने के लिए चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिए। बहुत शुक्रिया।